to educate students to take precautions in preventing accidental fires. To learn the fire safety rules, Acharya Shri Vijay Vallabh School, Pune brings to you a webinar on fire and life safety education. Be aware, be safe. To know how to use electronic and kitchen appliances carefully, to know how to be careful while bursting firecrackers, to know how to safeguard one's life by our speaker Milind Gudade, to learn the precautionary measures needed in our day-to-day life, our chairman Shri Subhashji Parmar has inspired and guided us. To spread fire safety awareness among ourselves, let's begin with our today's interesting webinar. Good morning and a warm welcome to one and all. I, Avelina John, on behalf of Acharya Shri Vijay Vallabh School, welcome you all for today's Sunday hour with our honorable guest, Mr. Milind Gudade sir, on the topic fire safety. We at our school, with the inspiration and guidance from our chairman, Shri Subhash G. Parmar sir, and members of the committee, have organized this webinar for you all. Now let's move to our very interesting topic, fire safety. There are general fire safety precautions you should follow regardless of where you live. Taking time to review can help you create a safer and more secure living environment for you, your friends and family. Jeevan to hai asli kamai, suraksha mein hai hum sab ki bhalai. With this safety line, I hand over to our principal, Mrs. Snehal Khataukar ma'am, to brief us about our school. Over to you, ma'am. Thank you, Avelina. Good morning to one and all. It's a great pleasure to welcome you all to Vijay Vallabh Sunday Hour. I thank our today's speaker, Mr. Milind Gudade, for accepting invitation and presiding over the webinar on the topic fire and life safety education. Be aware and be safe. It is rightly said, carelessness is the biggest cause of fire. Fires are rare when care is there. Fire prevention is the self-protection. Fire resistance is self-preservation. Preventing fire tragedies and disasters is the most crucial issue, because an uncontrolled fire can cause not just property damage, but a huge loss of life. I think teaching children about fire safety can make a life-saving difference. So, keeping this in mind, we at Acharya Shri Vijay Vallabh School always train and guide our students by showing live demo on fire safety. We also arrange a visit to fire station to get first-hand knowledge about the fire safety. Also, every year, Safe Kids Foundation visit our school and gives an excellent training and information on fire safety, which is of utmost importance. I'm sure today also we are going to definitely learn new tricks, techniques, and preventive measures of fire safety to eliminate fire hazards. I wholeheartedly thank our chairman, sir, Shri Subhashji Parmar, for the support and the guidance given to us to arrange such an innovative and informative webinar. So let's move further and gain useful knowledge on the topic fire and life safety education and make this morning informative. So do your part. Be fire smart. Thank you. Thank you, ma'am. Now, I would like to introduce to you our guest of honor. On behalf of our school, I am extremely glad to welcome our guest for today, Mr. Milind sir. Sir is graduated from Pune University with a master's degree in social work. Since then, for the last 15 years,
He has been continuously contributing to social work through various social organizations. Sir has worked in Nasik and Pune for the education, health and rehabilitation of street children. He has been working on fire safety in Pune for the last 5 years and is currently working as a program manager at the Safe Kids Foundation. He has a knack for simplifying the subject of fire safety in a very child-friendly and entertaining way. In addition, firefighting, first aid, bandaging, moving the patient and CPR. Through this demonstration, they are creating awareness in the society. Sir, we are indeed very fortunate to have you with us this morning to share your view. Over to you, sir. तो सबसे पहले मैं आप सभी का पेरेंट्स स्टूडेंट्स सभी का स्वागत करता हूं सेफ किड्स फाउंडेशन आचार्य श्री विजय वल्लभ स्कूल की ओर से और मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूं आचार्य श्री विजय वल्लभ स्कूल स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन चेयरमैन रिस्पेक्टेड मिस्टर सुभाष जी परमार प्रिंसिपल मैम रिस्पेक्टेड स्नेहल खटावकर मैम फॉर गिविंग अस दिस अपॉर्चुनिटी टू इंटरेक्ट विद द पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स सो दिस इज टुडेज सेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट सो आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि आपके पास और कोई काम हो या कोई और भी प्रायोरिटी क्यों ना हो अभी ये जो आने वाले 40-45 मिनट है आप पूरी तरीके से आज के इस सेशन पर कॉन्सेंट्रेट करें आई एम 100% श्योर कि दिस सेशन विल नॉट हेल्प योर चिल्ड्रेन टू ग्रो इन देयर एकेडमिक्स और टू बिल्ड देयर करियर बट दिस विल श्योरली हेल्प टू देम टू बी अलाइव टू बी सेफ तो इसके लिए आज का सेशन इज इक्वली इंपॉर्टेंट लाइक एन एकेडमिक सेशन तो इसके लिए आज जरूरी है कि पेरेंट्स बच्चों के साथ बैठे रहे ताकि अगर उन्हें कुछ समझ में नहीं आए तो उनको बता सके बाद में तो फिर से एक बार मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आचार्य श्री विजय वल्लभ स्कूल का कि हमें यहाँ पर बुलाया और हमें ये मौका दिया है और बच्चों के साथ काम करते इसलिए हम थोड़ा चाइल्ड फ्रेंडली है थोड़ा फन तो होता ही है क्योंकि कहते हैं कि सीरियस लोग कहाँ पर होते हैं आईसीयू में होते तो बोलते हैं कि जिसकी मस्ती जिंदा है उसकी हस्ती जिंदा है वरना वो जबरदस्ती जिंदा है तो जबरदस्ती जिंदा नहीं रहना है थोड़ा फन होता रहेगा दो इट इज अ वेरी डिफिकल्ट टॉपिक दो इट इज अ वेरी सीरियस टॉपिक बट इट कैन बी डिलीवर्ड इन अ वेरी फनी एंड इंटरेस्टिंग वे सो आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू कीप यू एंगेज टिल द एंड ऑफ दिस सेशन सो मैं शुरुआत में ही सबसे पहले मैं एक शेर के साथ शुरुआत करना चाहता हूँ अर्ज किया है कोई इरशाद नहीं बोलेगा नो प्रॉब्लम तो अर्ज किया है कि मुश्किल नहीं है कि दरिया बनकर किसी को बहाए मुश्किल नहीं है कि दरिया बनकर किसी को बहाए पर इंसान वही है जो जरिया बनकर किसी को बचाए मतलब किसी ना किसी की जिंदगी बचाने के लिए जिस दिन हम काम आएंगे एक जरिया बनकर तो वो हमारी जिंदगी का सबसे अच्छा दिन होता है क्योंकि उस दिन हमने किसी की मदद की किसी की जिंदगी बचाने के लिए और इससे बड़ा पुण्य का काम दुनिया में कोई और हो नहीं सकता है तो सेफ किड्स फाउंडेशन जो संस्था है एक नॉन गवर्नमेंट रजिस्टर्ड संस्था है नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन है जो 2006 से मुंबई में और 2014 से पुणे में हम लोग यहाँ पर फायर सेफ्टी रोड सेफ्टी ड्रोनिंग फॉल प्रिवेंशन पॉइजनिंग सेफ्टी न्यूट्रिशन मतलब एक ओवरऑल जो बच्चों को जो मेन ऑब्जेक्टिव हमारा टू प्रोटेक्ट चिल्ड्रन फ्रॉम अनइंटेंशनल इंजुरीज तो ये ऑब्जेक्टिव लेकर हम 2006 से काम और बहुत ही दिस प्रोग्राम इज वेरी मीन्स इट इज एक्टिविटी बेस्ड इट इज रिसर्च बेस्ड इट इज इंटरैक्टिव And it is very interesting. So this program we have been implemented in Pune, and it has so many impacts. Right now, when I came to the school, I saw that ki Vijay Vallabh schools has fire extinguishers. When I go to the other part, there were fire exits. So this is a very good thing. Ki as compared to other cities, आप अगर देखेंगे, तो ये बदलाव जो है स्कूलों में, ये बहुत अच्छा है. And that means your children are at safe place. तो ये जरूरी काम जो है इसके लिए सेफ किड्स फाउंडेशन ने पुणे महानगर पालिका अग्निशमन विभाग और स्कूल्स कॉलेजेस या बस्तियां इनके सबके सहयोग से अभी तक ये किया है तो सबसे इंपॉर्टेंट सबसे पहले मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि व्हाई फायर सेफ्टी इज इंपॉर्टेंट सो फायर सेफ्टी इज व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट दैट इज द वन थिंग कि क्या जरूरत है क्यों हम इतने लोग आज ये एक घंटा इस फायर सेफ्टी जैसे मतलब जिसका हमारा कोई संबंध नहीं है ऐसे लगता है ऐसे सब्जेक्ट पर हम क्यों काम कर रहे हैं या क्यों उसके ऊपर ये कर रहे हैं तो इसके लिए सबसे पहले आई एम गोइंग टू शेयर यू सम फायर इंसिडेंसेस व्हिच हैपेंड इन इंडिया
दीज आर द मेजर फायर इंसिडेंसेस हैपन इन इंडिया. तो इसका कमला मिल कंपाउंड मुंबई महाराष्ट्र में 29 दिसंबर 2017 को आग लगती है. यहाँ पर एक मोजो बिस्ट्रो नाम का एक रेस्टोरेंट है जहां पर इलीगली हुक्का बार और बियर बार चलाया गया. तो मैं शुरू में ही बताना चाहता हूँ सभी को, पेरेंट्स और बच्चों को, कि हिंदी में कहावत है कि कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे. हर इंसिडेंस, मैंने आज तक 10 इंसिडेंसेस का स्टडी किया है, एवरी इंसिडेंस हैपन ओनली बिकॉज पीपल हैव नॉट फॉलोड द रूल्स, दे हैव नॉट फॉलोड द लॉ. तो कमला मिल कंपाउंड में जो आग लगी, दैट हुक्का बार वाज इलीगल, द बियर बार वाज इलीगल एंड वहां पर आग लगी. अब वहां पर जो इंसिडेंस घटा, एक खुशबू मेहता नाम की, मतलब ऊर्जा से भरी हुई लड़की अपना 27वां या 28वां बर्थडे सेलिब्रेट करने उस होटल में पहुंचती है अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ. वो अपना केक काटती है एंड देन दी शेयर इट ऑन फेसबुक पेज, उसका वीडियो, उसका फोटो, माय हैप्पीएस्ट बर्थडे. अनफॉर्चुनेटली उस वक्त जो का होता है उसमें से जो का ये अंगार होता है वो निकलकर पर्दे पर गिरा, आग लगी, भगदड़ मच गई. अनफॉर्चुनेटली दिस गर्ल, उसका जो बर्थडे था वो उसी दिन उसका डेथ डे हो गया. तो आप सोचिए, मैं मतलब आपको सिर्फ नहीं बताऊं, बताने में बहुत आसान है कि ऐसा करो ऐसा मत करो, बट दैट सेंसिटाइजेशन की यहां तक पहुंचना चाहिए कि एक आग लगती है हमारे लिए दो चार लोग मर जाते हैं. तो अखबार में पढ़ते कि एक काम मर गया, दुनिया के लिए एक बच्चा मर गया, लेकिन उस पेरेंट्स के लिए उनकी दुनिया खत्म हो गई. तो ये सेंसिटिविटी जब तक हमारे अंदर नहीं आएगी तब तक वो बदलाव नहीं होगा जो जरूरी है. शिवाकाशी तमिलनाडु पटाखों का सबसे बड़ा कारखाना जहां पर होता है, वहां पर आग लगी 5 सितंबर 2012 को, 74 लोग इंजोर हो गए. अस्पताल में सबसे ज्यादा नुकसान होता है क्योंकि अस्पताल में बेड रिडन लोग होते हैं, सलाइन लगाया है या वेंटिलेटर पर है, फ्रैक्चर हुआ है. तो AMRI हॉस्पिटल कोलकाता में आग लगी, यहाँ पर 9 दिसंबर 2011 को 93 लोगों की मौत हो गई. स्टीफन कोर्ट नाम की एक ऐतिहासिक बिल्डिंग, हिस्टोरिक बिल्डिंग इन कोलकाता, तो उसमें भी इलीगली मजले के ऊपर मजले एंड अकॉर्डिंगली द फायर ये वॉज नॉट गिवन, मतलब फायर का जो इक्विपमेंट होना चाहिए, जो सिस्टम होना चाहिए, दैट वॉज नॉट इन प्लेस. 42 लोगों की मौत हो गई, कई लोग ऊपर से जंप करके मौत हो गए. इसके बाद अगर फेयर, मतलब जहां पर हम खेलने जाते हैं, बच्चों को लेके जाते हैं, चलो एंजॉय करेंगे, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट होता है कि बच्चे खेले वहां पर, एंजॉय करे. तो जहां पर एंजॉय करने के लिए गए उसी फेयर में आग लगी और फेयर में जलने वाली बहुत सारी चीजें, 65 लोगों की मौत हो गई, 150 लोग इंजर्ड हो गए. पद्मप्रिया मैरिज हॉल, शादी सबके एकदम दिल के नजदीक का उत्सव है, उत्सव मतलब एक इवेंट है, हर कोई मतलब शादी में एकदम हंसी खुशी जाता है. तो यहां पर भी शादी में गए हुए लोग, शादी चल रही थी और आग लग गई, 57 लोगों की मौत हो गई, 50 इंजर्ड हो गए. और सबसे बुरी बात, जिस लड़की और लड़के की शादी होने वाली थी, दूल्हा दुल्हन, तो दूल्हे को की मौत होते हुए दुल्हन ने देखा जलते हुए, और दूल्हा तो दूल्हे की तो मौत हो गई, लेकिन जो दुल्हन थी वो पूरे जिंदगी भर उसके मानसिक रूप से वो असमर्थ या विकलांग बनी रही. तो हर चीज, मतलब हम बोलते आग लग गई तो हमको इतना कुछ नहीं लगता, बट वी शुड नो द स्टोरीज बिहाइंड दिस फायर इंसिडेंट्स, तब वो सेंसिटिविटी आएगी कि कितना जरूरी है इस आग से बचना. इसके अलावा अभी जो रिसेंट आपको इंसिडेंट्स पता है, स्कूलों के इतिहास में सबसे भयानक जो इंसिडेंट्स है, दैट वाज इन कृष्णा इंग्लिश मीडियम स्कूल, 2004 में 94 बच्चों की मौत हो गई. आप पेरेंट्स जानते हैं, आप महिलाएं खाना बनाती है, चपाती का अगर भाप भी लग गई तो इतना दर्द होता है, ऐसे लगता है कि जान जाएगी. आप सोचिए 6 से 10 साल के बच्चे, पहली से चौथी के बच्चे जिंदा जलकर उनकी मौत होना कितनी बड़ी, मतलब ये है, बदनसीबी है. लेकिन ये हादसा हो गया. दूसरा ये भी पब्लिक स्कूल, यहाँ पर मंडी दाबवाली हरियाणा का जो इंसिडेंस है, ये तो सबसे हिस्ट्री में, इंडियन हिस्ट्री में सबसे बड़ा इंसिडेंस है, जहां पर आग में 400 से ज्यादा लोग मारे गए, जिसमें से 50% वेर चिल्ड्रन. तो ये हर चीज में हमको ये देखना है कि ये इंसिडेंस कैसे घट रहे हैं. और सूरत में जो फायर इंसिडेंस रिसेंटली, एवरीवन मस्ट नो, आप ये फोटो में देख सकते हो कि किस तरीके से बच्चे गिर रहे हैं ऊपर से, स्मोक की वजह से दे वर गेटिंग सफोकेटेड, और आग की वजह से वो अंदर रहना उनके लिए असह्य हो गया. लिटरली यंग चिल्ड्रन हैव जंप्ड फ्रॉम द टॉप फ्लोर. तो बच्चे कूद रहे थे और उनको पकड़ने के लिए 21 चिल्ड्रन डाइड, उसमें से 2 बच्चों की 12वीं के एग्जाम का दूसरे दिन रिजल्ट लगा, लेकिन उससे पहले उनकी मौत हो गई. जिंदगी के एग्जाम में वो फेल हो गए, 12वीं के एग्जाम में पास हो गए. So all these incidences says that ki negligence and not following the law, these are the major causes for this. ये मतलब जो incidences घटते,
एंड इफ यू कैन सी इन इंडिया 65 केसेस ऑफ फायर आर रिपोर्टेड एंड अबाउट 55 पीपल आर डेड एंड डैमेजिंग ऑफ मिलियंस ऑफ रुपीज नॉट इन अ ईयर इट इज इन अ सिंगल डे एंड दिस इज वेरी सीरियस. अगर हम एक साल तक अगर ये फायर इंसिडेंट्स रोक सकते तो शायद हम 3-4 साल आगे जा सकते. तो इसीलिए फायर सेफ्टी इंपॉर्टेंट है. और कम से कम $100 का बिलियन का नुकसान होता है एक साल में. 20,000 पीपल आर डाइंग एवरी ईयर एंड महाराष्ट्र टॉप्स इन द लिस्ट ऑफ फायर इंसिडेंट्स. 20% केसेस जो है इस देश में जो घटते हैं उसमें से सिर्फ महाराष्ट्र में घटते हैं. और जो नंबर ऑफ फैटलिटीज होती है those are more than 2, 2x or 3 times more than in female. तो महिलाओं को इसकी ज्यादा जरूरत है कि महिला इसकी तरफ ध्यान दे कि कैसे हम सुरक्षित रहे, क्या करना चाहिए. तो ये बहुत जरूरी है क्योंकि गैस लीकेज और किचन फायर ये तो मेजर रीजन है उसके पीछे. तो ओवरऑल मैं यही बताना चाहता था इसमें कि ये जो रीजंस है तो दैट्स वाई आप अभी समझ गए होंगे कि फायर सेफ्टी ये हमारी जिंदगी का एक अविभाज्य अंग है जिसको हमने आज तक निग्लेक्ट किया है. बट आफ्टर टुडेज सेशन मैं सभी से गुजारिश करना चाहता हूं कि आप इसकी तरफ जानबूझकर ध्यान दें और अपने आप को और अपने बच्चों को सुरक्षित करें. स्नेहल मैम. थैंक यू सर. आई नाउ हैंड ओवर टू मिसेस वर्षा फॉर द क्वेश्चन आंसर सेशन. ओवर टू यू वर्षा मैम. Thank you, Evelina. Good morning to one and all. It's indeed a great opportunity for me to be a part of this webinar and conduct the question and answer session on fire and life safety education. So let's begin with the first question of our today's webinar from our student Yash Goyal from Standard 8. Over to you, Yash. So, sir, my question is, why is fire safety education and training important for us? Thank you, beta. Thank you so much for asking this question. Sir, ek minute. Agni Suraksha, Shiksha aur Prashikshan kyun mahatvapurna hai? Over to you, Milind sir. Yeah, thank you so much, ma'am. Thank you, beta. So, iski bhi jawab ki main shuruaat ek share ke saath karna chahunga ki upar wale ki nemat hai, arz kiya hai. कि ऊपर वाले की नेमत है, एक अनमोल तोहफा है जिंदगी. ऊपर वाले की नेमत है, एक अनमोल तोहफा है जिंदगी. खुद की और औरों की हिफाजत, यह है सबसे बड़ी बंदगी. बंदगी का मतलब क्या होता है? पूजा. तो खुद की सुरक्षा, औरों की सुरक्षा, ये एक पूजा है. और फायर सेफ्टी क्यों जरूरी है? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि कितना बड़ा नुकसान हो रहा है. मतलब यूथ, बच्चे, ये हमारे देश का भविष्य है. कल हम लोग बूढ़े हो जाएंगे, हम नहीं देश चला पाएंगे. तो ये देश चलाने का काम जो होंगे करेंगे वो बूढ़े, आज के जो युवा है और आज के जो बच्चे हैं वो कल करने वाले. तो अगर उनकी ही हर रोज इसमें मौत होती रही और वो उन्हें परमानेंट डिसेबिलिटी मतलब विकलांगता आती रही तो शायद इस देश का भविष्य उतना उज्जवल नहीं हो पाएगा. अगर हमें हमारे देश को बचाना है तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि हम अपने बच्चों को बचाए, यूथ को बचाए, ताकि वो कल जाकर ये देश चलाए. तो इसके लिए सबसे जरूरी, अभी देखिए मैंने आपको सबको बताया कि फायर के इतनी इंसिडेंसेस घट रहे, तो इसमें ज्यादा मेजर रीजन क्या है? निग्लिजेंस, लैक ऑफ नॉलेज, ये जो है, और नॉट फॉलोइंग द रूल्स और लॉ. तो इसीलिए फायर सेफ्टी एजुकेशन जरूरी है ताकि हमें पता चले कि अगर आग प्रिवेंट करना हो तो क्या करना चाहिए. इसके लिए ट्रेनिंग होना जरूरी है, इसके लिए रिपीटेडली ट्रेनिंग होना जरूरी है ताकि वो दिमाग पर हमारे वो बैठा रहे कि हाँ ये करना है. तो फर्स्ट रीजन इज टू prevent the fire. That's why the fire safety session is very important. Second important thing is to be prepared for the emergencies. अभी देखिए मैंने आपको बताया कि DAV public school में 400 लोगों की मौत होती है, उसमें से 50% बच्चे. Why? Because they were not prepared. अगर if they were prepared, तो they would have doused that fire in the initial stage. मतलब उनके पास extinguisher होते, उनके पास fire hydrants होते, वो चला सकते, तो शायद वो आग पहले बुझा देते. या स्टैम्पेड नहीं होती. अगर डिसिप्लिन होता, अगर उन्हें ट्रेन दिया जाता कि हाउ टू इवैक्यूएट अ बिल्डिंग, अगर इसका इवैक्यूएशन ड्रिल हुआ होता तो शायद स्टैम्पेड नहीं होता और 400 लोग मारे नहीं जाते. तो सबसे इंपॉर्टेंट इज सेफ्टी, इट शुड बी अवर प्रायोरिटी. और सेफ्टी इज नॉट एन एक्सीडेंट, इट्स अ स्टडी,
It's a practice and it needs a proper training. So that's why today's training is most important. कि हम कैसे प्रिवेंट करें फायर को और हम आग लगे तो किस तरीके से बाहर आए। इसके लिए एक छोटा सा मैं उदाहरण आपको बताऊंगा इस क्वेश्चन के आंसर के लिए कि मुंबई में एक क्रिस्टल टावर नाम की बिल्डिंग है परेल, लोअर परेल में, वहां पर आग लग गई। आपने सुना होगा 2018-19 की बात है। तो आग लग गई, कई मतलब मुझे लगता है 4 लोगों की जान चली गई उसमें, लेकिन 16 लोगों को एक मतलब व्यक्ति ने बचाया, उन्हें लेके आए नीचे, उन्हें बताया कि गीला कपड़ा करना है, मुंह पर बांधना है ताकि धुआं अंदर न जाए, लिफ्ट से नहीं जाना वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें 16 लोगों को बताकर उसके सुरक्षित जगह पर लेके। एंड हर एज वाज ओनली 10 इयर्स, 10 साल की, उसका नाम है जेन सदावर्ती। एंड शी वाज द विनर ऑफ 2019 हाईएस्ट अवार्ड फॉर ब्रेवरी ऑफ चिल्ड्रन, दैट इज नेशनल ब्रेवरी अवार्ड 2019 का जो है ये अवार्ड उसको मिला है। तो आपके सवाल का बेटा आपको जवाब मिल गया होगा कि एक छोटी बच्ची एक ट्रेनिंग के साथ 16 एडल्ट्स को अगर बचा सकती है तो सोचिए अगर हर कोई, अगर हमारे देश का हर बच्चा अगर सेफ्टी में मतलब एक्सपर्ट हो जाए इस ट्रेनिंग के साथ तो शायद कोई इंसिडेंट होगा ही नहीं, और हो भी गया तो नुकसान नहीं होगा। दैट्स व्हाई फायर सेफ्टी शुड बी अवर प्रायोरिटी एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ प्रॉपर ट्रेनिंग ऑफ फायर सेफ्टी। थैंक यू सो मच, ओवर टू यू मैम। Thank you, sir, for guiding us on the education and training on fire safety. This will provide us with skill such as recognizing danger or risk and taking action in preventing fire. Sir, as I am a lady and we ladies have to spend maximum time working in the kitchen. So, sir, what safety measures should be taken while we are working in the kitchen? रसोई में काम करते समय हमें क्या सुरक्षा उपाय करनी चाहिए सर? ओके, थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू। तो बहुत जरूरी है, मतलब महिलाएं, मैंने पहले बताया है कि 2-3 टाइम्स मोर वुमेन आर इन एट द रिस्क, क्योंकि ज्यादातर महिलाएं खाना बनाती, मतलब पुरुष भी बनाते होंगे लेकिन शौक से, संडे हो गया कुछ अलग बनाया तो इसके लिए शौक करके, और कुछ पुरुष बनाते भी होंगे बट मेजोरिटी फीमेल्स आर इन्वॉल्व इन द कुकिंग, तो इसके लिए बहुत जरूरी है। और क्या होता है, सालों से हम लोग खाना बनाते आ रहे हैं, हम लोग मतलब आप लोग महिलाएं खाना सालों से बनाते हैं, तो जो चीज रिपीटेडली पुरानी हो जाती है तो एक निग्लिजेंस थोड़ा सा उसमें क्रिएट हो जाता है। तो क्या गए खाना बनाए वापस है, गए खाना बनाए वापस, तो ये एक प्रैक्टिस हो गई, तो इसीलिए निग्लेक्ट हो सकता है, इसीलिए रिस्क में जा सकते हैं। तो दैट्स व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड राइट नाउ दिवाली इज देयर, मतलब इन 2-3 डेज आफ्टर देयर इज अ दिवाली, तो दिवाली में महिलाओं को बहुत खाना बनाना, मतलब पकवान बनाना है, मिठाई बनाना वगैरह वगैरह, तो दैट टाइम दे शुड टेक अ प्रॉपर केयर। तो क्या केयर लेना है मैं आपको अभी बताऊंगा। तो यू कैन ऑब्जर्व दिस पिक्चर, इस पिक्चर में अगर आप देखेंगे तो दिस इज द पिक्चर ऑफ अ अनसेफ कुकिंग। सबसे पहले इंपॉर्टेंट देखिए, जो महिला है खाना बना रही है तो उसका पल्लू खुला है, तो पल्लू खुला है तो क्या होगा। मेरा एक दोस्त बोलता है कि मेरी बीबी जब पल्लू बांधती है तो वो दो ही चीजें कर सकती है, एक तो काम को निपटाएगी नहीं तो मेरे को निपटाएगी। मतलब पहले ऐसा होता था, थोड़ा सा कुछ झगड़ा बिगड़ा हो गया तो पहले पल्लू बांधा करते थे, तो आज सुरक्षा के लिए पल्लू बांधना जरूरी है। देखिए पहले स्टोव के पीतल के स्टोव हुआ करते थे, वो पंप वाले, आए दिन आप अबकार खोलिए किसी ना किसी महिला की मृत्यु की झलने की, क्योंकि स्टोव रहता था नीचे, महिला का पल्लू खुला है उसके ऊपर गिर गया, आग पकड़ी और वो बुझा नहीं पाई। आज भी वो रिस्क है। तो इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट, टक ऑल लूज एंड सॉफ्ट क्लोथ्स, मतलब भगवान की पूजा करने से पहले डायरेक्ट नहीं पूजा बोलते, फूल चढ़ाते, अगरबत्ती चढ़ाते, दैट एनवायरमेंट क्रिएशन। तो कभी भी फ्रेश माइंड में जब भी किचन में जाएंगे, सारी चीजें मंदिर से बाहर जैसे हम चप्पल निकालते हैं वैसे निकाल दीजिए, टेंशन निकाल दीजिए, कॉन्सेंट्रेट, अटेंटिव कुकिंग इज द सेफ कुकिंग। तो पल्लू बांधना है, ओढ़नी है तो ओढ़नी बांधनी, या यू कैन वेयर एन एप्रन, तो एप्रन विल टक ऑल द लूज एंड सॉफ्ट क्लोथ्स। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम इसको पहले फॉलो करें ताकि कभी भी आग लगने का खतरा ना हो। सेकंड इंपॉर्टेंट, फोन पर बात करना। अभी फोन पर बात करना गलत नहीं है, फोन तो जरूरी है, रोजमर्रा का हिस्सा है हमारी जिंदगी का, हम उसको अवॉइड नहीं कर सकते। लेकिन आप सोचिए कि जंग चल रही है, इधर से गोलियां चल रही, उधर से गोलियां चल रही, और इतने में किसी मिलिट्री मैन के जवान के बीबी का अगर फोन आए तो वो बोल सकता है क्या कि प्लीज एक्सक्यूज मी, मेरे बीबी का फोन है, 2 मिनट बात कर लो उसके बाद जंग करेंगे? नहीं बोल सकता। क्यों नहीं बोल सकता? अगर वो फोन उठाएगा तो उसको ऊपर वाला उठाएगा, कहीं से कोई गोली आके उसका सीना छलनी कर दे, बोल नहीं सकते।
तो जंग में फोन नहीं उठा सकते क्योंकि वहां जान जाने का खतरा है, तो क्या किचन में जान जाने का खतरा नहीं? यस, हर रोज कितनी महिलाओं की जान जाती है किचन में ओनली बिकॉज ऑफ डिस्ट्रैक्टेड कुकिंग। तो मैं सभी से गुजारिश करता हूं कि फोन चाहे कितना ही इंपॉर्टेंट क्यों ना हो, आप उसको बाद में उठा सकते हैं, या आपको अगर फोन पर बात करनी है देन पुट ऑफ द माउथ गैस। तो ये इंपॉर्टेंट चीज, अगर तो डिस्ट्रैक्टेड कुकिंग जो होगा दैट विल लीड इन टू अ फायर एक्सप्लोजन लीकेज। एक वक्त बहुत सी सारी चीजें करने की कोशिश मत कीजिए, हमारे पास सिर्फ दो ही आंख है, माइंड एक ही है, तो दैट्स व्हाई तीन चार चीजें एक साथ करेंगे तो कहीं तो भी गड़बड़ होने की संभावना होती है। अब इसमें देखेंगे आप एक तरफ टोस्टर चालू, एक तरफ खाना बनाने के लिए दो तीन चीजें चालू, तो इसमें गड़बड़ हो सकता है। तो अटेम्प्टिव कुकिंग एक या दो चीजें एक साथ कर सकते, इसके अलावा ज्यादा नहीं। इसके साथ साथ आप अगर देखेंगे कि किचन शुड नॉट बी क्लटर, मतलब यहाँ पर कुछ कागज का डिब्बा, यहाँ पर कपड़ा, ये लटका हुआ, तो दीज आर द मींस पोटेंशियल रिस्क फॉर फायर। तो इसको क्या करना है, इट शुड बी क्लीन एंड नीट हमेशा, तो आग लगने का खतरा नहीं होता है। लाइटर, माचिस, बच्चों की पहुंच से थोड़ा ऊपर होना चाहिए सो दैट इट शुड नॉट टेक इट। और जो सिलेंडर होता है, गैस स्टोव होता है, तो गैस स्टोव का रिपेयरिंग मेंटेनेंस रेगुलरली होना बहुत जरूरी। अभी जो सैनिटाइजर है, यू नो सैनिटाइजर इज अ पोटेंशियल, इट इज अ फ्लेमेबल लिक्विड, तो इसके लिए सैनिटाइजर इस्तेमाल करके किचन में जाना इट इज वेरी रिस्की। कभी भी सैनिटाइजर का इस्तेमाल करके किचन में नहीं जाना। और इंपॉर्टेंट चीज, अभी दिवाली है, बहुत सारा खाना बनाना है, रसगुल्ले, लड्डू, करंजी, गुलाब जाम, मुझे तो मुंह में पानी आ गया बोलते बोलते, आपको भी आया होगा। तो आप सभी को मिठाई खाने की बहुत ये पड़ी, यम्मी यम्मी मिठाई बनाती है मम्मी, लेकिन मम्मी जब ये यम्मी मिठाई बनाती है उस वक्त कमर दर्द होने लगता है क्योंकि रोजमर्रा के दो वक्त का खाना बनाना है, साथ में ये मिठाई अलग से, तो और कोई मेहमान भी आते हैं तो कमर दर्द करती है, पैर दर्द करती है, घुटने दर्द करते, तो वो सोचती है कि लेट्स टेक दिस गैस स्टोव ऑन द ग्राउंड, मस्त आराम से मांडी घालून बसूया आणि स्वयंपाक करू। इफ यू आर डूइंग दिस देन इट इज अ वेरी रिस्की। इफ यू आर डूइंग ग्राउंड लेवल कुकिंग इट इज वेरी रिस्की। छोटा सा इंसिडेंस बताता हूँ, भार्गवी नाम की एक बच्ची है पूना की, 2019 की बात है, और वो एक साल की नन्ही मासूम बच्ची अभी अभी चलना सीख रही थी, और मम्मी ने क्या किया, दूध गर्म किया, उबला हुआ दूध नीचे रखा, उनको लगा एक मिनट में दूसरा काम करते हैं और फिर ऊपर रख देंगे। तो वो रेंगते हुए चलते हुए आई, उसने दूध देखा, उसको भूख लगी और उसने वो पतीला उठाया, जैसे पतीला उठा इट वॉज वेरी हॉट, उसके हाथ से छूट कर गिर गया, दूध पूरा फर्श पर गिर गया एंड वो खुद उस पर गिर गई, फिसल कर गिर गई। तो यू नो स्किन ऑफ चिल्ड्रन इज वेरी डेलिकेट। 3 दिन तक इस भार्गवी का संघर्ष ससुन अस्पताल में चलता रहा और इस हादसे में उसको अपनी जान गंवानी पड़ी। क्या दोष था माँ बाप का? दोष कुछ नहीं, एक निग्लिजेंस था। एक सेकंड कुछ नहीं होता है, एक सेकंड से में मिस्टर से लेट हो जाते, लेट मतलब नाम के पीछे लेट लगाते हैं ना स्वर्गीय, तो एक सेकंड नहीं होता है। अभी देखिए वो जिंदगी भर पछताएगी माँ की, काश मैंने उसको नीचे नहीं रखा। लेकिन हिंदी में कहावत है कि अब पछतावे होवे क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब आप उसके नाम से हजारों लोगों को खाना खिलाओ रोज, वापस नहीं आ सकते। तो देखिए प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। तो आज ही हम कोशिश करें कि किचन में आग ना लगे, इसके लिए पूरा अटेंशन देकर कुकिंग करें। आई कुटे काय करते, काल अरुंधति बेशुद्ध पड़ी, अब क्या होगा? और उसी वक्त अरुंधति का तो देखना है लेकिन साथ में पति भी आने वाले है खाना बनाना, तो दोनों चीजें तो फिर इस महिलाओं के लिए बहुत द्विधामय स्थिति होती। सीरियल छोड़ नहीं सकती और खाना बनाना भी नहीं छोड़ सकते। तो एक तरफ खाना बनाते, एक तरफ टीवी देखते, एक तरफ तो दिस इज डिस्ट्रैक्टेड कुकिंग, इसकी वजह से कई लोगों की जान जाती है। सो प्लीज डोंट डू दैट, डू अटेंटिव कुकिंग। इस साल आपको बहुत सारी मिठाई ये करनी है क्योंकि कोरोना के 2 साल के एकदम ग्लूमी और मतलब बहुत ही बुरे वक्त से हम बाहर निकल रहे हैं। राइट नाउ एवरीथिंग इज गोइंग इन नॉर्मल स्टेज। इस साल बहुत मिठाई बनाइए, बहुत सारा खाना खिलाए, खाइए, बच्चों को खिलाइए, लेकिन पूरी इसके साथ, क्योंकि सेफ किचन सेफ मम्मी, तो खाना बनेगा यम्मी यम्मी और बच्चों की फूल हो जाएगी टम्मी टम्मी। तो प्लीज कीप दिस इन माइंड एंड ऑलवेज यूज दिस फॉलो इन सेफ्टी। थैंक यू सो मच। And you are on mute mode. Thank you, sir, for sharing the sad tragedy of Bhargavi
And sir, thank you for making us aware of the traps which are there in the kitchen. And this information will surely help us, sir, and our family to avoid the burns and etc. Now our parent, Mrs. Sheetal Loda, would like to ask a question. Over to you, Sheetal. Good morning, everyone. Good morning. My name is Sheetal Loda. My child's name is Samyak. He is studying in first class. My question to you, sir. What precautions should be taken while handling electric appliances and electric lights? Yeah, thank you so much. Sir, बिजली के उपकरणों और बिजली की रोशनी को संभालते समय क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? Over to you, sir. Thank you so much, ma'am. Thank you. इसका जवाब देने से पहले मैं एक छोटा सा इंसिडेंस बताना चाहूंगा कि हिंदुस्तानी भारतीय व्यक्ति की बिजली के उपकरणों के प्रति क्या मानसिकता है। तो ऐसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स की एक परिषद थी, देश विदेश के लोग आए थे, तो चाइनीज थे, जापानीज थे, अमेरिकन थे, इंडियन था। तो उसमें एक सवाल उठाया गया कि हाई टेंशन वायर जो होते हैं बिजली के खंभों के वायर, वो स्पेसिफिक अंतर पर ऊंचाई पर क्यों होते, उससे नीचे क्यों नहीं होता। तो जापानीज ने अपना टेक्निकल कुछ जवाब दिया, शायद टेक्निकल जवाब दिया, अमेरिकन ने जवाब दिया, इंडियन की जब बारी आई तो उसने बहुत ही सिंपल जवाब दिया, बोला अगर ये हाई टेंशन वायर इससे भी कम ऊंचाई पर होते तो भारतीय महिला इस पर भी कपड़े सुखाने के लिए डाल सकते। एंड लिटरली इन स्लम्स वी हैव बीन वर्किंग सिंस सो मेनी इयर्स। सच में इतना है कि खंबे को रस्सी तार बांध के उसके ऊपर कपड़े सुखाते, बिजली के वायर के ऊपर कपड़े सुखाते, और अभी तो बहुत सारे मेहमान घर पर आने वाले तो कपड़े सूखेंगे नहीं, तो ये होने की संभावना हो सकती है। तो मतलब जोक्स अपार्ट, बट स्टिल द मेंटेलिटी इज कि बहुत निग्लिजेंट। तो इसीलिए इलेक्ट्रिकल फायर इज द सेकंड कॉज, मतलब आफ्टर किचन फायर इलेक्ट्रिकल कॉज जो है वो उसमें ये सबसे ज्यादा प्रमाण है। और इसमें किचन में महिलाओं को ज्यादा नुकसान होता है तो इलेक्ट्रिकल में पुरुषों को ज्यादा नुकसान होता है, ये मतलब ये आंकड़ेबारी है। तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का इस्तेमाल कैसे करना है मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ एक पिक्चर के साथ। इस पिक्चर में आप देख पाएंगे कि ये जो बच्चा है यहाँ पर जो खेल रहा है, तो इसमें कितना रिस्क है, मीन्स हाउ द पिक्चर इट इज, कितना रिस्क है इसमें, हजार्ड्स है, कौन कौन से हजार्ड है। तो मैं इसमें सबसे पहले आपको बताता हूँ कि सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, यहाँ पर बच्चा अकेला है, आसपास कोई नहीं, एडल्ट नहीं, दिस इज वेरी रिस्की। तो कभी भी, मैं जानता हूँ कई पेरेंट्स, मतलब बोथ पेरेंट्स आर वर्किंग, आई एम अवेयर विद दैट, बट स्टिल मैनेज टू डू समथिंग। बच्चे तो बच्चे हैं, उनको अभी तक समझ नहीं है, कई चीजें हैंडल करने की जिम्मेदारी उनमें नहीं होती। दैट्स व्हाई नेवर कीप अ चाइल्ड अलोन एट होम, सबसे इंपॉर्टेंट। आप अगर देखेंगे कई इंसिडेंसेस बच्चे अकेले घर में रहने की वजह से हो रहे, तो इसलिए बच्चे को कभी अकेला नहीं छोड़ना है। वो क्या करे, कुछ भूल नहीं सकते और उनको हम दोष दे भी नहीं सकते। दिस चाइल्ड इज प्लेइंग विद द केबल वायर, अब अगर वो उसका इंसुलेशन कहीं निकला होगा देन तो वो जो तार है अंदर की, तो उसको टच हो गया तो ऑब्वियसली ये इसके लिए कोई ज्योतिष की जरूरत नहीं कि शॉक लग सकता है। दूसरा इंपॉर्टेंट, जो पानी की बाल्टी है वहां पर गर्म करने, दिस इज इमरजेंट रॉड, इट इज वेरी डेंजरस, क्योंकि पीसीएमसी की घटना है 3-4 साल पहले की, कि एक महिला ने अपने छोटे बच्चे को गोद में लिया और जो इमरजेंट रॉड का कॉर्ड निकल रही थी, मतलब ये शायद हाथ गीला होगा, उनको शॉक लगा, वो चिल्लाई तो मिस्टर भागते हुए आए। ऑब्वियसली कोई भी मिस्टर बीबी को बचाने की, बच्चे को बचाने की कोशिश करेगा, तो उसने उनका हाथ पकड़ा और खींचा। अनफॉर्चुनेटली तीनों लोगों की एक जगह पर इस दुनिया से रुखसत हो गई, और वजह क्या थी, लैक ऑफ नॉलेज। अगर किसी को बिजली का धक्का लगता है तो क्या हम उसे बेयर हैंड से टच कर सकते हैं? नो। सो प्लीज रिमेंबर दिस एवरी टाइम, डोंट टच अ पर्सन हु गॉट इलेक्ट्रोक्यूटेड विद बेयर हैंड्स। यू कैन यूज बैड कंडक्टर्स सच एज वुड, रबर, ग्लास, प्लास्टिक, दीज आर द बैड कंडक्टर्स, सेपरेट दैट पर्सन फ्रॉम दैट द सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, और उसके बाद हम उसको टच कर सकते हैं, लेकिन तब तक टच नहीं करना जब तक ही इज इन द कॉन्टेक्ट विद दैट इलेक्ट्रिसिटी। और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम गीले हाथों से उपकरणों का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये एक छोटी सी चीज पता होती तो एक पूरी फैमिली आज हमारे साथ जैसे हंसते खेलते इस दुनिया में जिंदा होती। लेकिन इसलिए मैं बोलता हूं कि नॉलेज इज द मतलब इंपॉर्टेंट फॉर प्रोटेक्टिंग अवर लाइफ, तो ये बहुत जरूरी है कि हम नॉलेज दें। और जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है उसको
ठीक से मेंटेनेंस और दुरुस्ती होनी चाहिए। अभी हमारे आदमी लोग जो है ना, इंसान हिंदुस्तानी लोग जुगाड़ बहुत करते, मतलब वायर कहीं कट गई तो उसको प्लास्टिक लगाया या चिकट पट्टी लगाई, बात फिनिश। लेकिन कभी ना कभी तो वो शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो लेट्स 10-20 रुपए की बात है, 50 रुपए की बात है, इस जीवन से बड़ी तो नहीं, इस जीवन से बड़ी कीमत तो नहीं उसकी, उसको बदलना। और जो बहुत पुरानी इक्विपमेंट्स है उसको चेंज करना बहुत जरूरी, क्योंकि क्या होता है कि बहुत सालों बाद उसकी भी कैपेसिटी होती है, उससे शॉर्ट सर्किट हो सकता है। और एक चीज है कि पानी और बिजली, ये दोनों फ्रेंड्स है, मतलब गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो पानी इलेक्ट्रिक उपकरणों के पास नहीं रखना। अब बहुत सीधी, मतलब सारी सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, आप बोलेंगे इसमें से हमको पता था। दो एवरीबडी नोज इट, माई रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू क्रिएट सेंसिटिविटी ताकि आप उसको फॉलो करें। हर रोज यहाँ पर कुछ बच्चों की जान जा रही है, हर रोज यहाँ पर बच्चे के विकलांगता आ रही है। अभी हमारे पुणा का ही एक इंसिडेंस है, एक 4 साल का हंसता खेलता बच्चा जिसको हम पहचानते हैं, जिसको हम मिलते हैं, हमको बहुत बुरा लगता है। जब भी जाता हूँ तो देखते ही हमको इतना बुरा लग जाता है। He was playing on the terrace, मतलब grandmother was drying clothes। ये 3 साल का बच्चा, इसको क्या समझ में आता है, छत पर खेल रहा है, एक आयरन रॉड के साथ खेल रहा था, तो उसका मन भर गया। He threw that rod, रॉड फेंका, 2017 की घटना। और वो one hand was in his hand, one end was in his hand and another touched to a high tension wire। आप जानते हैं high tension wire में कितना बड़ा, मतलब इलेक्ट्रिक होता है पावर वोल्टेज, और जो धक्का लगा बेहोश हो गया बच्चा। लेकिन बच्चे की जीने की जो चाह थी इतनी जबरदस्त थी कि उसने मौत को हराया। लेकिन आज कंधे से दोनों हाथ और घुटने के नीचे दोनों पैर नहीं। एक दिन हम कोशिश करके देखते कि हाथ दोनों पीछे बांधकर एक दिन काम करके देखते, 1 घंटा आप इतना असहज और इतना मुश्किल महसूस करेंगे। और आज इस बच्चे को पूरी जिंदगी दोनों हाथ और दोनों पैर के बिना किसी ना किसी के सहारे, मतलब वो जिएगा नहीं अच्छा, ऐसा नहीं, वो जिएगा अच्छा, लेकिन क्यों इतना सुंदर शरीर भगवान ने दिया है बर्बाद कर। दैट्स व्हाई आई एम, मतलब पेरेंट्स से तो ये कहना है कि बिजली के खंभों के आसपास बच्चों को जाने मत दीजिए। क्योंकि आंध्र प्रदेश में अब पिछले साल घटना घटी, बिजली के खंभे को हाथ लगाया बच्चे ने, वहां पर इलेक्ट्रिक्यूट हो गए, डेथ हो गई उसकी। तो बच्चों को ये कुछ अच्छी आदत दे कि भाई बिजली के खंभे को हाथ नहीं लगाना, उसके पास नहीं खेलना। डराइए बच्चों को, कर गया है कि जो डर गया सो मर गया, लेकिन अभी गब्बर सिंह ही मर गया। तो आजकल जो डर गया वही सुरक्षित घर गया। तो डर ये सृष्टि ने दी हुई सबसे अच्छा अमूल्य दागिना कहना है हमारे, तो हमें डराना चाहिए बच्चों को, डरना सीखना चाहिए। तो ये सारी चीजें हम करेंगे तो बिजली के उपकरणों का इस्तेमाल अगर एडल्ट सीख करे और बच्चों के साथ है, बच्चों को खेलने ना दे बिजली के उपकरणों के साथ, एक्सटेंशन बोर्ड जैसे होता है उसका भी एक कैपेसिटी होता है, उसके ऊपर ओवरलोड ना करे, तो 100% श्योर कि कोई भी घटना पुणा में नहीं घट सकती बिजली के फायर की। सो आई एम 100% श्योर। थैंक यू मैम, इट्स ओके। Yes, sir. It is vitally important to take safety precautions while handling with electrical appliances, as safety must not be compromised, as some ground rules are need to be followed. Now, Tanisha Jain would like to ask you her question. Over to you, Tanisha. Morning everyone, my name is Tanisha Jain, my brother's name is Jainam, he is studying in standard 4. My question to you sir is, what care should be taken during Diwali with fireworks by children and elderly people? Bole. Diwali ke dauran, bachcho aur buzurgo dwara, aatishbazi ke saath kin baaton ka dhyan rakhna chahiye? Over to you Milind sir. Thank you so much ma'am and Tanisha ji. बहुत सुंदर क्वेश्चन, और ऐसे प्रश्न पढ़ने चाहिए, जब तक सवाल नहीं होंगे तब तक जवाब कैसे हो सकते। तो ये अच्छी बात है कि आप लोगों को सवाल आते हैं और उसका मतलब निरसन करने की आप में इच्छा होती है, ये बहुत अच्छी बात है। और आई नो विजय वल्लभ स्कूल की, स्कूल के बच्चे ब्रिलियंट होंगे ही, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई अचरज की बात नहीं है। सो इस सवाल के जवाब को मैं एक शेर के साथ शुरुआत करता हूँ। तो अर्ज किया है, फिर से कोई इर्ष्या नहीं बोल रहा है, नो प्रॉब्लम। तो अर्ज किया है, इस धरती पर आए हैं बच्चे, उन्हें बेवक्त ऊपर जाने न देना है। इस धरती पर आए हैं बच्चे, उन्हें बेवक्त ऊपर जाने न देना है। फूल है ये भगवान के बगीचे के, उन्हें बेमौसम मुरझाने न देना है।
मतलब ये फूल है, आप लोग तो फूल है, फूल मतलब वो एफ डबल ओ एल वाला नहीं है, PH OOL मतलब फूल, फ्लावर। तो आपकी वजह से तो ये दुनिया महकती है, और हम जैसे बूढ़े लोग क्या करेंगे इस दुनिया, आप लोग है तो आपकी वजह से एक उत्साह, एक एनर्जी, एक खुशियां यहाँ पर आती है, और आप ही कल ये सब देश चलाने वाले हो, तो आपको बचना चाहिए। तो इसके लिए मैं एक छोटा सा, दिवाली, अभी दिवाली खुशियों का त्योहार है, दिवाली दीपों का उत्सव है, दिवाली सत्य का असत्य पर विजय के लिए हम मनाते हैं, दिवाली उजाले का अंधेरे के ऊपर हम विजय मनाते हैं, लेकिन ये विजय मनाते वक्त कई इंसिडेंसेस घटते हैं। प्लीज माइक्रोफोन ऑफ कर। तो मैं आपको एक इंसिडेंस बताने जा रहा हूँ कि बच्चों, बंगलोर में एक अस्पताल में एक रिसर्च हुआ कि बच्चे बर्न वार्ड में कब ज्यादा एडमिट होते, एंड दैट वाज अगस्त टू नवंबर, मतलब एक अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, जो 3-4 महीने है इस वक्त, क्योंकि इस वक्त ज्यादातर त्योहार होते, पटाखे चलाते बच्चे और उसमें जख्मी होते और बर्न वार्ड में भर्ती होते। अब लास्ट ईयर का इंसिडेंस मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट डे ऑफ दिवाली हर कोई खुश रहता है, मामा आ गए, मामी आ गए, चाचा आ गए, चाची आ गए, सब मेहमान आए, तो हर कोई खुश है, नए नए कपड़े मिले हैं, मिठाइयां बन रही, मस्त सुगंध खुशबू, तो इसमें बहुत खुशी का माहौल रहता है। तो हमारे यूपी में, उत्तर प्रदेश में प्रयागराज नाम का एक शहर है, उसके एमपी है, एमपी मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, खासदार, आदरणीय रीता बहुगुणा जोशी, आप नेट पर सर्च कर सकते हो, मैं कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं बताऊंगा, हर इंसिडेंट इट इज मतलब ट्रू इंसिडेंट। तो पहले ही दिन शी वॉज प्लेइंग विद चिल्ड्रन ऑन द टेरेस, और एडल्ट जो थे नीचे थे। तो आप इस इंसिडेंस को ठीक से सुनिए, खास करके पेरेंट्स के लिए बताता हूँ, क्योंकि जिंदगी किसी को दूसरा मौका नहीं देती, और जो एक बार जाता है वो फिर से वापस नहीं आ सकता, चाहे आप करोड़ रुपए खर्चा करें, ये बच्चे आपका फ्यूचर है, तो इनकी सुरक्षा के लिए आपको जितनी एहतियात बरतनी है उतना बरतना जरूरी है। तो इस 6 साल की मासूम बच्ची ऊपर खेल रही थी, अनफॉर्चुनेटली हर फ्रॉक कॉट फायर, शी वॉज रनिंग हियर देयर, यहां से वहां भाग रही, एंड चिल्ला भी रही होगी, बट पेरेंट्स को लगा बच्चे खेल रहे हैं, तो जल्दी कोई नहीं आया। 60% से ज्यादा बर्न, मतलब 60% मतलब जो बॉडी पार्ट होता है, बॉडी सरफेस एरिया, उसको बोलते 60% से ज्यादा जल के, मतलब बहुत ज्यादा जल, एंड अराउंड 3rd degree जल के। तो उन्होंने, अभी पेरेंट्स बहुत श्रीमंत है, उन्होंने एयर एम्बुलेंस मंगाई ताकि वो उसको दिल्ली एम्स में एडमिट करे या कोई और अच्छे अस्पताल में एडमिट करे, बट दे वर नॉट एबल टू, मतलब उसकी फाइट 1 या 2 दिन में उसकी खत्म हो गई। तो ये बहुत ट्रेजिक इंसिडेंस है, और ये हमको सिखाता है, मैं एक्चुअली, मुझे बच्चों के साथ ऐसे इंसिडेंस बताना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मैं तो डांस करना, गाना गाना, इसमें ज्यादा इंटरेस्ट रखने वाला आदमी, बट अनफॉर्चुनेटली मेरे ऊपर ये काम आता है कि मुझे ऐसे इंसिडेंस बताने पड़ते, अदरवाइज बच्चों को पता कैसे चलेगा कि रिस्क क्या है। तो इस पूरे इंसिडेंस में क्या हो गया, तो पेरेंट्स साथ में नहीं। तो बच्चों, आपको दिवाली के लिए मैं पहला मेरा मैसेज है आपके लिए, कभी भी अकेले पटाखे जलाना शुरुआत मत करें, अनलेस एंड अंटिल देयर इज एन एडल्ट, भाई बहन, पिताजी, मम्मी, कोई तो साथ में होना चाहिए, तब तक पटाखे जलाना शुरुआत नहीं करना है। और पेरेंट्स को कहना है कि अपने बच्चों को कभी कभी, मतलब कभी भी अकेले पटाखे जलाने मत दीजिए, आई जाओ ना लो करो, ओके ओके सर, ये करने से खतरे में जान जा सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि पेरेंट्स साथ में होना ही चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट है, यू शुड वेयर टाइट एंड कॉटन क्लॉथ्स, शायद किया का फ्रॉक बड़ा होगा, शायद किया का फ्रॉक जो होगा वो नायलॉन या मतलब आर्टिफिशियल इससे बना होगा, तो वो उसका इग्निशन पॉइंट बहुत कम होता है, उससे आग लगने की संभावना है। लेकिन कॉटन के कपड़े थोड़े देर से मतलब आग पकड़ते हैं, नहीं ऐसा नहीं, बट दैट इज व्हाई यू शुड यूज कॉटन क्लॉथ्स एंड टाइट, मतलब ऐसे लंबा फ्रॉक जो स्वच्छ भारत अभियान वाला, कि आप आगे चल रहे हो और पूरे रास्ता साफ करते हुए जा रहे, क्या होगा अगर नीचे किसी ने माचिस की तीली, सिगरेट का बट या पटाखा अगर कोई अध चला हो, क्या जलेगा? नहीं जल सकता। और ऐसा हुआ है कामरे चौहान बस्ती में, पूना में, कि एक लड़की की फ्रॉक बड़ी होने की वजह से उस आग पकड़ गई और उसमें उसके मतलब दर्दनाक मौत हो गई। तो इसलिए टाइट एंड कॉटन क्लॉथ्स सबसे इंपॉर्टेंट है कि होना चाहिए। तीसरा इंपॉर्टेंट है कि हम, मैं देखो हाथ में कैसे पटाखे चलाते, ऐसा लिया पटाखा फेंका, ऐसा फेंका, तो कभी कभी माँ बाप भी बहुत मतलब डेंजर होते हैं, अरे मेरा बेटा देखो कैसे हाथ में पटाखे चलाते,
इसमें कोई मतलब बड़प्पन की या ऐसे गर्व महसूस होने की, फक्र महसूस होने की कोई जरूरत नहीं। आप बच्चों को रिस्क में डाल रहे हो। तो हमारे जो पुरखे थे तो वो तो जंग में लड़ रहे थे, तो ये तो पटाखा है। तो ऐसे नहीं, वो तब का जमाना अलग था, अब का जमाना अलग है। तो बच्चों को डरना सिखाइए, लंबी लकड़ी से आग दूर से जलाना है तो हाथ में पटाखे जलाने में बहुत बड़ी रिस्क है। अचानक से फट गया तो आंखें जा सकती है, हाथ जल सकते हैं। तो इसलिए लंबी लकड़ी से, कोई आपको डरपोक बोले तो बोलना आई एम नॉट अ, मतलब डरपोक नहीं हूँ, आई एम अ सेफ किड, कि मैं एहतियात बरतता हूँ। तो डर कोई बुरी बात नहीं है, तो दूर से। और घर के सामने पटाखे मत चलाए, बच्चों के लिए खास करके बोलता हूँ, क्योंकि आपके माँ बाप ने, आपके मम्मी पप्पा ने पैसा पैसा जोड़कर ये घर बनाए। अगर 4 किलोमीटर जाना है और 20 रुपए लगते हैं ना, तो माँ बाप पैदल जाते हैं कि उतना ही पैसा मैं बच्चों के लिए कुछ इस्तेमाल करूं, घर के लिए इस्तेमाल करूं। सालों लग जाते हैं लोगों के, 30-30, 40-40 साल लगते हैं घर बनाने। एक पटाखा अगर अंदर गए ना, तो आपके मम्मी पापा की 30-30 साल की मेहनत एक मिनट के अंदर राख में बदल सकती है, राख में तब्दील कर सकती है। इसके लिए दैट्स व्हाई यू हैव टू टेक प्रॉपर केयर, गो इन एन ओपन ग्राउंड और वहां पर आप फायर पर वर्क कर सकते हो, ताकि घर में कोई रिस्क ना हो। और पुराने पटाखे, कल पिछले साल के इतने पटाखे बच गए तो मम्मी का दिल किया बापे पैसे वाया जाती। एक काम करो, पहले इसको जला फिर नए लेके दे। तो दिस इज रॉन्ग, क्योंकि एक साल में उसकी इंटेंसिटी कितनी बढ़ गई पता नहीं। डोंट यूज, छोड़ दीजिए उसका, क्या थोड़ा पैसा गया होगा। नए पटाखे और क्वालिटी पटाखे लीजिए एंड एज अप्रोप्रिएट पटाखे होने चाहिए। 5 साल के बच्चे को आप सिर्फ सुरसुंजी दे सकते हो, अगर उसको आप मिठू बॉम्ब या सुतली बॉम्ब देंगे तो ऑब्वियसली ये हो सकता है। और ये जो है, एक बाल्टी पानी और एक बाल्टी रेती साथ में होना चाहिए। अब सोचिए कि किया जोशी के साथ अगर कोई एडल्ट होता और वहां पर एक बाल्टी पानी होती, शायद आग लगती लेकिन उसको बुझा पाते। तो ये बहुत जरूरी और इम्पोर्टेंट, बच्चों के ऊपर जब भी बाहर निकले कंटिन्यू नजर रखिए। ये पेरेंट्स के लिए मैं बताता हूँ कि यश गौती नाम का एक बच्चा, 6-3 साल पहले की बात है, बुलढाणा, आप न्यूज में डालेंगे तो उसमें नाम के साथ न्यूज आएगी आपको कि मैं मनगढ़ंत नहीं। माँ बाप ने बोला खाना खा रहे, बोला मैं बाहर जा रहा हूँ, बोले जाओ, गया एंड ही फाउंड एंड सुतली बॉम्ब। सुतली बॉम्ब उसको दिखाई दिया, बाल सुलभ भावना की मतलब इससे उसने उठाया और मुंह में डाल दिया और उसको पता नहीं था वो हज चला था। आप सोचिए कि क्या बीतती होगी माँ बाप पर कि अपने खुद के बच्चे को अपनी गोद में अंतिम सांस लेते हो। शोले पिक्चर सभी ने देखा होगा, मतलब शोले देखा नहीं ऐसा कोई तो दुनिया में होगा ही नहीं, मतलब देश में आती उल्टा 5-5, 10-10 बार देखने वाले लोग है। उसमें एके अंगल का एक डायलॉग है कि दुनिया में सबसे बड़ा बोझ माँ बाप के कंधे पर जो होता है वो होता है अपने बच्चे की अर्थी को कंधा देना। वो कोई माँ बाप बोझ उठाना नहीं चाहता। हर माँ बाप चाहते हैं कि वो अपने बच्चों के कंधे पर अपनी अंतिम यात्रा करे, अंतिम विदाई करे, ना कि अपने बच्चों को अंतिम विदाई। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आप बच्चों के ऊपर जितना ध्यान रखेंगे उतना वो सुरक्षित रहेंगे। हाँ, थोड़ा वक्त लगेगा आपको, लेकिन इस दिवाली में हम पूरा कोशिश करें कि किसी के भी घर में कोई भी फायर इंसिडेंट ना हो। और इसके लिए हमको इंटेंशनली कोशिश करना पड़ेगा बच्चों के ऊपर नजर। और बच्चों, आप सब मुझे प्रॉमिस करो कि इस साल हम पुणे में कोई भी अनसेफ बिहेवियर नहीं होने देंगे। पुणे में ही क्यों, कहीं भी हम कोई भी आग का इंसिडेंस नहीं होने देंगे अगर ये फॉलो करते। और एक इंपॉर्टेंट चीज है, दिया पंती ये सब हम लगाते तो उसको सही जगह पर लगाइए, पर्दे के पास, कपड़े के ऊपर या जलने वाली चीजों के पास मत लगाइए, क्योंकि उससे आग लगने का खतरा हो सकता है। तो ये सारी चीजें अगर आप करेंगे ना तो आग नहीं लगेगी 100%। थैंक यू मैम। थैंक यू सर फॉर गाइडिंग आवर स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स ऑन व्हाट केयर दे शुड टेक ड्यूरिंग दिवाली विद फायर क्रैकर्स एज मेनी एक्सीडेंट्स टेक प्लेस ड्यूरिंग दिवाली। सो It's our responsibility, parents and citizens. We must ensure that everyone enjoys the festival wholeheartedly and safely. Now, our parent, Mrs. Komal Oswal, would like to ask her question. Over to you, Komal. Good morning, everyone. My name is Komal Oswal. My child name is Kushbu. She is studying in second standard. My question to you, sir, is how to save your life if you are accidentally caught in a fire. अगर आप गलती से आग में फंस गए हो तो खुद को कैसे बचाएं? Over to you, sir.
थैंक यू सो मच मैम, एंड बहुत अच्छा सवाल है, और ये सवाल तो सच में ये जिंदगी का सवाल है, ये 1 करोड़ वाला सवाल नहीं है, लेकिन जिंदगी का सवाल जरूर है कि जिससे आपकी जिंदगी बच सकती है, और ये पता होना चाहिए बच्चों को कि कैसा। एग्जाम्पल, किया जोशी, अगर उसको पता होता कि कपड़ों को लगी आग कैसे बुझाते हैं तो शायद वो आज जिंदा हो सकती। तो इसीलिए बहुत जरूरी है कि हम आग में अगर फंस गए तो क्या करना चाहिए। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जब आप आग में फंसेंगे देन यू हैव टू बी वेरी केयरफुल एंड डोंट बी पैनिक। मतलब पैनिक नहीं होना है, देखो डर सभी को लगता है, गला सभी का सूखता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम पैनिक हो जाए, क्योंकि पैनिक हो जाएंगे तो पैनिक होने के बाद आदमी का दिमाग मतलब मेंदू काम नहीं करता, तो इसलिए पैनिक नहीं होना है। क्योंकि जब आप डर जाते हैं ना, कभी कभी आप फ्रीज भी हो सकते हो या फ्ली कर सकते हो, मतलब भाग सकते हो या फ्रीज भी होने की संभावना होती है, तो इसलिए पहले तो पैनिक मत होइए। ओके, अपने आप पर भरोसा रखो, अपने मम्मी पापा पर भरोसा रखो, भगवान पर भरोसा रखो, जब उसने आपको यहाँ पर भेजा है तो कोई ना कोई तो वजह होगा, आपको इतनी जल्दी उठाने वाला नहीं है, तो खुद पर भरोसा रखो, पैनिक मत होना, शांत रहिए, क्योंकि शांति से ही आपको सूझेगा, नहीं तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे और गलती से कुछ गलती कर बैठेंगे जिसमें प्रॉब्लम होगा। अभी देखो इसमें क्रिस्टल टावर में एक आग लगी थी, उस आग में एक महिला गलती से लिफ्ट में बैठ गई, आग लगी है तो लिफ्ट में बैठ गई, और वो लिफ्ट किसी ने ऊपर बुलाई थी और वो महिला ऊपर गई, मतलब एक गलती ने उसकी उसकी जान ली, वैसा होता है। तो इसके लिए कभी भी शांति, तो सबसे पहले शांत हो जाइए, पता है कि डिजास्टर है, बट नाउ यू हैव टू चेक वेदर देयर इज एनी वे आउट। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि क्या हमारे पास कोई नियोजन है, मतलब अगर आग लग गई, मतलब देखो मम्मी पापा की पगार हो गई सैलरी, तो उनका नियोजन होता है 5,000 दूध वाले को इसका किराने का इतना, इसका उतना, वो करे, मम्मी का कुछ ना कुछ प्लानिंग होता है कि दिन भर में क्या करना है, कैसे करना है, या जो भी है, तो हर चीज में हम प्लानिंग करते, लेकिन कभी आग के बारे में हमने प्लानिंग किया है, नहीं करते। आज गवर्नमेंट मेक इट कंपल्सरी एंड मतलब फॉर द सेक ऑफ डूइंग मॉल्स, ऐसे बड़े बड़े जो प्लेसेस है जहां पर बड़ी गैदरिंग होती है वहां पर ये फायर एस्केप प्लान होते हैं, लेकिन फॉलो कौन करता है ये पता नहीं, किसी को पता भी नहीं होता है दिस इज फायर एस्केप प्लान। सो फायर एस्केप प्लान इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल विच इज द पार्ट ऑफ प्रिपेयरनेस टुवर्ड्स फायर इमरजेंसी एंड इट विल सेव यूर लाइफ। कोई भी क्यों ना हो, स्कूल हो, कॉलेजेस हो, हर जगह पर ये फायर एस्केप प्लान होना चाहिए, हॉस्पिटल्स हो, हर जगह पर फायर एस्केप प्लान होना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं है तो आपको वे आउट मालूम नहीं। और होता क्या है फायर एस्केप प्लान, ऐसे चित्र वितर निकालने की जरूरत नहीं, सिर्फ आउटलाइन और अंदर से बाहर कैसे निकलेंगे, और एक सेफ मीटिंग प्लेस और एक सुरक्षित अंतर पर, तो सेफ मीटिंग प्लेस तक पहुंचेंगे कैसे, इसका एरो, तो वहां तक अगर एरो दिखाएंगे तो इसको बोलते हैं फायर। अब आप बोलेंगे इसका क्या इंपॉर्टेंस, सिग्निफिकेंस क्या है, तो इसका सिग्निफिकेंस ये है कि कई बार बच्चे डर के मारे छुप जाते हैं, मतलब स्कूल हो तो कई बच्चे बाथरूम में छुप जाते हैं, उनको लगता है पानी के पास वो सेफ है, बट दैट इज नॉट द फायर। कई बार बच्चे पलंग के नीचे छुप जाते हैं, वी आर डूइंग दिस प्रैक्टिस कि हम फायर एस्केप प्लान बनाए तो बच्चों को पता चला रहे इस जगह पर जाकर रुकना है। फिर जब भी आप 2 बार प्रैक्टिस करेंगे, स्कूल हो, घर हो, कि आग लग गई और आप बाहर निकलेंगे, तो आपकी प्रैक्टिस हो गई, आप 2 मिनट के अंदर इवैक्यूएट कर सकते हो एक बिल्डिंग, तो आप सेफ। तो ये बहुत जरूरी है, मतलब कैसे सुरक्षित बाहर निकले। अगर कभी आग लग गई स्कूल में, तो जैसे श्री कृष्णा इंग्लिश मीडियम स्कूल में हुआ कि बच्चे बाहर नहीं निकल पाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए इसके लिए, और हर बच्चा बाहर निकले अगर ये इंश्योर करना है तो दिस प्रैक्टिस शुड बी डन बाय एवरी इंस्टीट्यूशन, एवरी कॉलेज हो, कुछ भी। तो जब ये फायर एस्केप प्लान बनेगा तो उसकी प्रैक्टिस होगी, और इसमें फायर एस्केप प्लान इज नॉट ओनली अ पिक्चर, इट इज अ डिटेल्ड प्लानिंग। मेरे घर में एक अपाहिज है, तो उसको रिट्रीव कैसे करेंगे, मेरे स्कूल में एक ब्लाइंड बच्चा है, उसकी जिम्मेदारी किसके पास है, मेरे स्कूल में एक ये है मतलब पैर से नहीं चल सकता, तो उसका क्या करें, मेरे स्कूल में कोई टीचर इतनी ये हो गई है, मतलब क्या बोलते हैं उसको, उनके ओवरवेट की वजह से शी इज नॉट एबल टू वॉक, तो उसकी जिम्मेदारी किसकी होगी। हर चीज की जो प्लानिंग होता है इसको फायर एस्केप प्लान बोलते हैं। इफ यू आर प्रिपेयर, कुछ नहीं बिगाड़ सकती फायर आपका, आग भी कुछ नहीं बिगड़ पाए। तो सबसे इंपॉर्टेंट, दिस इज होमवर्क टू यू, कि ये आप प्लानिंग बनाइए, आपके यहाँ पर लगाइए कहीं पर विजिबल प्लेसेस में,
और उसमें सब दिखा सकते हो कि स्मोक अलार्म कहाँ पर है, ये कहाँ है, एक्सटिंग्विशर कहाँ है, ताकि एवरीबडी विल बी अवेयर कि क्या करना है। और दूसरा इम्पोर्टेंट कि जब भी आग लगती है तो आग लगने के बाद लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं करना है। आप बोलोगे हमको पता है, हमको पहले ही पता है, लेकिन गलती से लोग लिफ्ट में बैठ ही जाते हैं, क्योंकि मैंने पहले बताया कि इमरजेंसी में दिमाग काम नहीं करता। तो इसलिए, और क्यों ना लिफ्ट का इस्तेमाल करें, पहली बात हमारे देश में लोड शेयरिंग होता है, मतलब फैक्ट है। तो लोड शेयरिंग में क्या हो सकता है, अगर लाइट चली गई तो आप नीचे जाएंगे, नहीं मैं नीचे नहीं जाऊंगा, डायरेक्ट ऊपर भगवान को हाय बोलने के लिए आ गया, लिफ्ट से शिफ्ट हो गया बोलना पड़ेगा। तो डोंट डू दैट। ऐसा हो सकता है कि लाइट चली जाए तो भी लिफ्ट में अटक सकते। तीसरा ऑप्शन है कि व्हेनेवर फायर डिपार्टमेंट कम्स दे कट ऑफ कट द पावर ऑफ, मतलब जो पावर होता है सप्लाई उसको कट कर देते, क्यों, बिकॉज दे कैन नॉट पोर वाटर ऑन इलेक्ट्रिकल फायर, तो भी मैं अंदर अटक सकता हूँ। और इंपॉर्टेंट चीज, कोई वायर जल गई तो भी अटक सकता हूँ। एंड वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग कि लिफ्ट इज मेड अप ऑफ एलिमेंट्स एंड एलिमेंट हैज अ प्रॉपर्टी दैट इट एक्सपांड्स व्हेन कमिंग टू कॉन्टेक्ट विद द हीट। अब अगर ये दरवाजा इसका है, मेटल का है, वो अगर मतलब एक्सपांड हो गया तो वो जाम हो जाएगा, अगर वो जाम हो गया तो मेरा काम हो जाएगा, मतलब राम नाम चलो भाई जाना पड़ेगा। तो इसके लिए कभी भी लिफ्ट का इस्तेमाल मत करना। लेकिन मैंने फिर से बोला कि इमरजेंसी में दिमाग नहीं काम करते, तो ऐसा अगर होगा तो कभी भी आप दौड़ते हुए आएंगे और राइट में लिफ्ट है, लेफ्ट में जीना है, आपके दिमाग में कंफ्यूजन है कि शुड आई गो बाय एलिवेटर, सॉरी लिफ्ट, और शुड आई गो बाय स्टेयरकेस। ऐसे सीने पर हाथ रखना आपने, मेरा चेहरा आंखों के सामने लाना, लेकिन मेरा चेहरा देख के डरना मत, नहीं तो आग से ज्यादा मेरे चेहरे से डर जाएंगे। तो हाथ रखना और बोलना जीना सिर्फ मेरे लिए, क्या बोलना है, मेरे पीछे सभी दोहराएंगे, जीना सिर्फ मेरे लिए, क्योंकि जिसको जीना है उसके लिए जीना है, और जिसको शिफ्ट होना है उसके लिए लिफ्ट है। तो एलिवेटर लिफ्ट इसका कभी भी इस्तेमाल नहीं करना, ये सिंपल सी बात। एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स इन फायर वेरियस थिंग्स आर बर्निंग, लाइक कॉटन क्लॉथ, कपड़ा, प्लास्टिक, कागज बिगज, सब कुछ भी। दिस ऑल मेक्स अ वेरी पॉइजनस एंड ब्लैक स्मोक। इस ब्लैक स्मोक की वजह से इट कैन ब्लॉक योर विजिबिलिटी, दिखेगा नहीं आगे तो कैसे बाहर जाएंगे, हम तो गिर जाएंगे, दरवाजे पर लटक मतलब धड़क जाएंगे। तो ऐसा नहीं करना है, क्या करना है, देन यू हैव अ बेस्ट ऑप्शन। दिस इज द व्हाट व्हाई फायर सेफ्टी एजुकेशन इज इंपॉर्टेंट। यू हैव टू मतलब जो बच्चे रेंगते हैं, जैसे मतलब क्या बोलते हैं उसको, ऐसे मिलिट्री मैन कैसे रेंगते हुए जाते हैं, क्योंकि धुआं थोड़ा हल्का होता है तो वो ऊपर होता है, तो जमीन और फर्श और धुआं इसके अंदर से निकलना है। एंड व्हेनेवर देयर इज अ ब्लैक स्मोक प्लीज यूज वेट क्लॉथ टू कवर योर नोज एंड माउथ सो दैट पॉइजन स्मोक शुड नॉट एंटर इन टू योर लंग्स, क्योंकि ज्यादा कैजुअलिटी आग के बजाय पहले सफोकेट होने से लोग जाते हैं। तो पहले क्या करना है, बांधना है, देन यू कैन क्रॉल डाउन, क्रॉल करना है, क्रॉलिंग करना है, फिर बाहर निकलना। जब भी आप बाहर निकलेंगे तो हो सकता है कि कभी कपड़े पर आग लग जाए, आपके कपड़े को अगर आग लग जाए तो क्या करना है, तो कपड़ों को आग लग जाए कैसे बुझाना है, अगर ये किया को पता होता तो आज भी वो हमारे साथ होती, मतलब हमारे दुनिया में होती। हर कोई भागता है, मतलब इधर से भागेंगे उधर, क्योंकि तकलीफ होती है, तो कभी कपड़े निकालने की कोशिश करते, बट जैसे ही वो आग अंदर तक पहुंचती है ना, मतलब वेदना होने लगती है, तो वेदना से मेंदू दिमाग बधिर हो जाता। यू कैन नॉट रिमूव अ सिंगल बटन, एक बटन भी नहीं निकाल सकते, क्योंकि आप भागते रहते हो, आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते। तो दैट्स व्हाई डोंट रन। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि फायर इज मेड अप ऑफ, किससे बनती है फायर, मींस इट इज अ फायर ट्रायंगल, मींस हीट, फ्यूल एंड ऑक्सीजन, दिस थ्री इंपॉर्टेंट, मतलब मोर और लेस इट इज टेट्राहेड्रॉन, मतलब केमिकल रिएक्शन इज ऑल्सो रिक्वायर्ड, तो इट्स अ फोर्थ फैक्टर। तो देखो, ऑक्सीजन अगर जरूरी है आग बनने के लिए एंड टू इंक्रीज इट्स इंटेंसिटी एंड टू सस्टेन द फायर, देन अगर आप भागेंगे तो हवा में तो ऑक्सीजन ही ऑक्सीजन है, तो उसको तो खाना ही मिल गया आग को, तो बढ़ेगी बढ़ेगी। तो इसलिए जो भी भागता है आग लगने के बाद कपड़ों को, उसका मतलब उसको प्रॉब्लम हो जाता है, उसका अंत हो जाता है। तो दोस्तों बच्चों, हमेशा एक बात याद रखिए, ऐसे मुंह पर हाथ रखना है, ढकना है मुंह, और देन स्टॉप एट वन प्लेस, नीचे लेट जाइए, देन स्टार्ट रोलिंग राइट टू लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट, राइट टू लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट,
मतलब रोल करना, इसको बोलते हैं स्टॉप ड्रॉप रोल. दिस इज द बेस्ट वे टू डाउस द फायर ऑफ प्लॉट्स एंड इट इज वन ऑफ द फायर डाउसिंग टेक्निक नोन एज स्मूदरिंग. तो इससे ऑक्सीजन कट हो जाता है और हमारी मतलब जो आग है बुझ जाती है. तो ये इंपॉर्टेंट चीज ध्यान में रखना है, लेकिन रोल करते वक्त ध्यान देकर करना है, नहीं तो इधर से आग बुझा के जाएंगे, उधर आग होगी, फिर से कपड़ों को लग के इधर आएंगे, तो खेल हो सकता है. तो अवे फ्रॉम द सोर्स ऑफ फायर, थोड़ा सा दूर जाके. इस तरीके से अगर ये हर एक को पता होना चाहिए, ये लाइफ सेविंग टेक्निक है जो बहुत से लोगों को पता ही नहीं, फिर लोग भागते हैं और फिर उसमें क्या होता है, उनकी मतलब मौत हो जाती है. तो मैं आपके सामने अभी एक एक्शन सॉन्ग बोलूंगा, मतलब शेवट से 5-10 मिनट रह लेना. ओके नो प्रॉब्लम. ठीक है, मैं एक एक्शन सॉन्ग लेता ही हूँ. लेट इट बी एक मस्त, इसमें फनी एक्शन सॉन्ग लिया हमने कि बच्चों को पता चले कि हाउ टू डू अ स्टॉप ड्रॉप. रेडी 3-2-1 स्टार्ट. कपड़ों को जब लग जाए आग मत करना तुम भागम भाग, कपड़ों को जब लग जाए आग मत करना तुम भागम भाग, हवा लगने के कारण और बढ़ जाएगी आग. तो कैसे बुझाए आग, एक जगह पे रुक जाओ नीचे तुम लेट जाओ, एक जगह पे रुक जाओ नीचे तुम लेट जाओ, लुढ़कना है हमें दाएं से बाएं, जब तक आग न बुझ जाए, जब तक आग न बुझ जाए, ला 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 ला. मुंह पर ऐसे रखना हाथ अपनी जान बचाएगा, धुआं फेफड़ों के अंदर जा नहीं पाएगा, फिर भी हमेशा रखना हाथ, एक जगह पे रुक जाओ नीचे तुम लेट जाओ, लुढ़कना है हमें दाएं से बाएं, जब तक आग न बुझ जाए, जब तक आग न बुझ जाए, जब तक जाए, जब तक आग. ओके सो डियर चिल्ड्रन, स्टॉप ड्रॉप एंड रोल इज द ओनली वे, मतलब बेस्ट वे, क्योंकि इसमें यू डू नॉट नो एनी एक्सटर्नल रिसोर्सेस, यू नीड नॉट टू हैव वेस्ट टाइम. तो इसके लिए सबसे बेस्ट होता है कि स्टॉप ड्रॉप रोल ये करना. और जब भी बाहर निकलोगे तो कभी भी सबसे पहले फायर डिपार्टमेंट को फोन करना है, उनका नंबर है 101, उनको आपका नंबर, प्लेस जहां पर आग लगी है उसके बारे में बताइए, ताकि वो वहां पर जल्द से जल्द पहुंच सके. और इसके अलावा आपको क्या करना है, मतलब फायर डिपार्टमेंट की मदद करिए. दे आर डूइंग वेरी गुड, वी आर वेरी फॉर्चुनेट, क्योंकि मैंने कई सालों से हम लोग काम कर रहे हैं ये फायर डिपार्टमेंट, दीज आर द बेस्ट वेल इक्विप्ड वेल ट्रेंड एंड डेडिकेटेड फायर डिपार्टमेंट्स, मतलब जिनके पास इक्विपमेंट्स कोई कौवा भी पेड़ पर अगर अटक गया ना तो उसके लिए वहां पर वो जाते उसको नीचे निकालते. तो इतना बड़ा मतलब उनके जज्बे को हमको सच में सलाम करना चाहिए. उनके लिए एक शेर अर्ज करता हूँ खत्म करने से पहले, कि वो हर पल हर वक्त एक नया इतिहास रचाते हैं. अर्ज किया कि वो हर पल हर वक्त एक नया इतिहास रचाते हैं, जो अपनी जान पर खेलकर औरों की जान बचाते हैं. उनके जज्बे को, खुद की जान को खतरे में डालकर वो हमारी जान बचाते हैं. तो उनके लिए कभी भी आपको अगर कभी दिखाई दे, कभी आप यू गेट अ चांस टू विजिट फायर डिपार्टमेंट, एक बार उनको थैंक यू जरूर बोलिए, क्योंकि जाने अनजाने वो हमारी रक्षा करते हैं, शायद हमको पता नहीं, लेकिन ये होता है. तो आग में जब भी आप बाहर निकलेंगे तो बाहर ही रहिए, अनलेस एंड अंटिल यू गॉट अ सपोर्ट. जिस बिल्डिंग में आग लगी है, अनलेस एंड अंटिल फायर डिपार्टमेंट गिव्स यू क्लियरेंस, डोंट इंटर इनटू दैट बिल्डिंग. क्यों, ये जरूरी है ताकि आप अपने आप को बचा सको. तो मुझे लगता है इतना ठीक है, इससे आप सुरक्षित रह पाएंगे. थैंक यू सो मच. Thank you, sir, for the very motivated song which you just now sung for all of us. And sir, thank you for the valuable information you gave to us on how to save ourselves if we are accidentally caught in fire and how to respond in the case of an emergency. Sir, now our student Kavish Jain would like to ask his question to you. Over to you, Kavish. Good morning, everyone. My name is Kavish Jain. I am studying in 8th standard. My question to you is, sir, what tricks and tips can you share with us about fire safety? अग्नि सुरक्षा के संबंध में आप हम छात्राओं के साथ कौन से टिप्स और ट्रिक्स बता सकते हो? Over to you, sir. Okay. तो सबसे important मतलब एक बहुत important मंत्र है जिसको हर एक ध्यान में रखे. कि जान है तो जान है, कुछ भी हो जाए फायर इंसिडेंट्स में, सबसे पहले अपनी जान बचाकर निकलिए. और आप कोई दया नहीं कि दरवाजा तोड़ सकते हो, तो आप एक ये हो तो प्रॉपर एक्सपर्ट की मदद, मतलब फायर डिपार्टमेंट की मदद लेना बहुत जरूरी है.
दूसरा इंपॉर्टेंट है कि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, कभी भी ध्यान में रखिए। देखिए 15,000 का मोबाइल हम इस्तेमाल करते हैं, 30-40,000 का क्या बोलते हैं एलईडी टीवी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो घर की कीमत 60-70 लाख से ज्यादा है उस घर के लिए 2,000 का एक्सटिंग्विशर नहीं खरीद सकते। जिस पूरी बिल्डिंग की कीमत करोड़ों रुपए में है, अब्ज़र्ड रुपए में, उस बिल्डिंग के लिए 5-50,000 रुपए नहीं खर्चा कर सकते एक्सटिंग्विशर के लिए, फायर हाइड्रेंट्स के लिए, ऑटो फायर ऑफ के लिए। तो जरूरत क्या है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको खर्चा बोलना पहले हम बंद कर दें। ये पेरेंट्स के लिए है, मैं पेरेंट्स के लिए बता रहा हूँ। आप जैसे कि हेल्थ इंश्योरेंस होता है, तो हेल्थ इंश्योरेंस में जरूरी नहीं कि हर बार आप बीमार पड़े, लेकिन भरते हैं ना पैसे हर साल, तो वैसे जरूरी नहीं कि फायर इस्तेमाल हो, लेकिन किसी वक्त आप बोलेंगे अरे नहीं कुछ इस्तेमाल नहीं हुआ और गलती से उस वक्त आग लग गई तो उसमें नुकसान, तो दैट्स व्हाई कॉल इट एज अ क्या बोलते इन्वेस्टमेंट, डोंट कॉल इट एज अ एक्सपेंडिचर। तो ये जब बदलाव आएगा लोगों में तो अपने आप एक सेफ्टी का कल्चर हमारे पुणे शहर में या जो भी शहर है, सभी शहरों में सेफ्टी का कल्चर आना चाहिए। हर बच्चे से लेके बूढ़े तक हर किसी को आग, सिर्फ मैं आग की बात नहीं करना, देर आर सो मेनी डिजास्टर्स, पानी हो सकता है, भूकंप हो सकता है, तो ऐसे डिजास्टर से बचने के लिए बच्चों का ट्रेनिंग करना और उसको रिपीट करना, मतलब उसको रिकॉल करना, ये बहुत जरूरी है। तो मेरा ये संदेश है आप सभी को कि पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि देखिए एक बार जान गई तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, तो इसीलिए आज जरूरी है, वक्त है, टाइम इज मनी। तो अगर वक्त है, आज हम अगर इसको सिखा पाते, आज अभी ताबड़तो अगर मेरे बच्चों को पता है कि मुझे स्टॉप ड्रॉप रोल करने से जान बच सकती है तो आज ही बताए, कल का कोई भरोसा नहीं। मतलब आजकल तो इतनी धकाधकी से आयुष्य झाले काय होईल सांगता येत नाही। दुसरा इम्पॉर्टंट चीज इज बी ऑलवेज प्रिपेयर्ड, प्रिवेंट टू करिए फायर को, लेकिन आग लगे तो उस इमरजेंसी के लिए क्या हम प्रिपेयर्ड है? अगर नहीं है तो मान लीजिए एक स्कूल है, बच्चे प्रिपेयर्ड ही नहीं है तो क्या होगा? बच्चे किधर से कहां भागेंगे, कौन किधर भागेगा, कोई बाथरूम में घुसेगा, कोई इसके नीचे कितने लोग बाहर आए किसी को पता नहीं, किसी ने फायर डिपार्टमेंट फोन करना था, किसने करना था ये भी डिसाइड नहीं, किसने एम्बुलेंस को फोन करना था ये भी डिसाइड नहीं, किसने जर प्रेस को रिलीज देना था ये भी कोई डिसाइड नहीं, पूरा केओस हो जाएगा। 500 बच्चों के जब 1,000 पेरेंट्स आपके स्कूल की तरफ आएंगे तो पूरी इमरजेंसी सर्विसेज का ट्रांसपोर्टेशन ब्लॉक कर, मतलब पूरा भीड़ हो जाएगी, ये हो जाएगी। तो इसके लिए आपका एवरीथिंग शुड बी माइंड प्लानिंग फॉर दिस फायर डिपार्टमेंट। क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, जब श्री कृष्णा इंग्लिश मीडियम स्कूल में तो जब रिजल्ट लगा 2015 में, मतलब जजमेंट हुआ, 55 लाख रुपए का मतलब ये दिया गया जुर्माना देना। देखिए उस वक्त 2 लाख रुपए खर्चा किया होता तो ये होता है, दैट्स व्हाई इन्वेस्टमेंट, मे टेक इट एज अ इन्वेस्टमेंट। और बच्चों आपके लिए मैं बोलता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि माय होम माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, माय सिटी माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये मंत्र हमेशा ध्यान में रखो। आपका घर सुरक्षित रहेगा तो आप सुरक्षित रहेंगे, आपकी स्कूल सुरक्षित रहेगी तो आप सुरक्षित रहेंगे। और हर कोई जब इंटेंशनली इस आग से बचने की कोशिश करेगा, मैंने जैसे बताया कि कितना $ का नुकसान होता है, कितने बच्चों का, कितने लोगों की जान जाती है, अगर हम एक साल आग को प्रिवेंट कर पाते हैं तो हमारी इकोनॉमी, तो मैं तो इकोनॉमी अर्थतज्ञ वगैरह नहीं हूँ, लेकिन मुझे जो दिखाई देता है कि इतना नुकसान हो रहा है उसको अगर हम बचा सकते तो हम आने वाले 2-3 साल आगे जा सकते। तो इसी के साथ, इसी मैसेज के साथ में लास्ट में सिर्फ एक कविता, जो कि हिंदी कविता थी, एक दीर्घ कविता मतलब लॉन्ग थी, तो मैंने उसको शॉर्ट किया, मराठी में ट्रांसलेट किया क्योंकि ज्यादा लोग मराठी, बट आई थिंक इट इज नॉट डिफिकल्ट, हिंदी पेरेंट्स भी समझ के साथ मैं आज का एक क्लोज करूंगा मेरी तरफ से, कि जंगलात एकदा भयंकर वनवा पेटली, जंगलात एकदा भयंकर वनवा पेटली, पक्षी प्राणी जो तो सैरा वैरा धावत सुटला, इतक्यात कुठून एक इवलीशी चिमणी उडत उडत आली आणि इवल्याशा चोचीत इवलस पाणी आगीवरती ओतू लागली। हे बघून कावळा हसला, म्हणाले चिमणी काही वेळी झाली की काय, तुझे आग विझणार आहे की काय? चिमणी म्हणाली मान्य आग मोठी आहे माझी क्षमता पुरणार नाही, मान्य आग मोठी आहे माझी क्षमता पुरणार नाही, तरीही माझ्या प्रयत्नांपासून मी तसुबरही मागे सरणार नाही, कारण पुढे जेव्हा केव्हा या घटनेचा इतिहास लिहिला जाईल, पुढे जेव्हा केव्हा या घटनेचा इतिहास लिहिला जाईल, आग विझवणाऱ्यांमध्ये माझे नाव नक्कीच पहिल्या पानावरती राहील, आग विझवणाऱ्यांमध्ये माझं नाव नक्कीच पहिल्या पानावरती राहील। मित्रांनो, दोस्तो, की आज इतना बड़ा देश है, हमको अभी तो क्या, हम नए हैं, मतलब 70 साल तो हुए, सब एक देश के लिए 70 साल बड़ा उम्र नहीं होता है, अभी बच्चे ही है, तो अभी अभी हुआ है, इतना बड़ा देश है, इलिटरेसी है, गरीबी है, इसमें आग की दुर्घटनाओं को ट्रेनिंग हर एक तक पहुंचाना बहुत मुश्किल है, लेकिन हमारा ये दिली तमन्ना है कि ये बच्चे इस देश का भविष्य है,
ये इस आग का शिकार ना हो, सुरक्षित रहे। तो इसीलिए आप सबको मतलब हम कोशिश कर रहे हैं, हमारी जितने चिड़िया जैसे बेचारी उसको पता ही नहीं आग बुझी, कोशिश तो कर रही है और लोग उसको कल इतिहास में तमाशबीन करके नहीं याद रखेंगे, उसने कुछ कोशिश किया था ऐसे। तो वही कोशिश करने की हम कोशिश कर रहे हैं, आप खुद भी वही कोशिश करने की कोशिश कीजिए। ऐसी अनेक चिड़िया साथ में आएगी तो ये बड़ी आग भी बुझ जाएगी, मुझे पूरी तरीके से यकीन है। और ये क्लोज करने से पहले मैं सिर्फ आपके लिए बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ बच्चों आपका, पेरेंट्स का, फिर से एक बार मैं आचार्य श्री विजय वल्लभ स्कूल चेयरमैन रिस्पेक्टेड सुभाष जी परमार एंड प्रिंसिपल रिस्पेक्टेड स्नेहल खटावकर, आई मस्ट एक्सप्रेस माई सिंसियर ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू स्पीक हियर एंड विद पेशेंस। पूरे एक घंटे से शायद आप में से कई बोर हो चुके होंगे, लेकिन बताएंगे कैसे तो नो प्रॉब्लम, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि कम से कम आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचा होगा। तो अंत में सिर्फ एक शेयर के साथ मैं क्लोज करूंगा कि अर्ज किया है कि ऊपर वाले से दुआ करता हूँ कि खुशियां हमेशा दे आपको झपटी, ऊपर वाले से दुआ करता हूँ कि खुशियां हमेशा दे आपको झपटी, आपका परिवार हमेशा रहे सेफ और हैप्पी। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच मैम, नाउ इट्स ओवर टू यू, थैंक यू। हाँ, सबको हैप्पी दिवाली, एक सेफ और सुरक्षित सुरक्षित और खुशियों भरी दिवाली, थैंक यू। Thank you, sir, for guiding our students and making them aware of the tips and tricks that they can use to keep themselves safe from fire and what they can do during any emergency. Now, I hand over to our principal to give her views on today's webinar. Over to you, Khatavkar ma'am. Thank you, Varsha. It was really a very interesting question and answer session, sir. Today we had an outstanding personality, Shri Milind sir, for the webinar on the topic fire and life safety education. Be aware, be safe. Sir, really we appreciate you for sharing your valuable time from your busy schedule. Our viewers were enlightened with importance of fire safety education and training. What safety measures should we take while we are working in the kitchen? What precautions should be taken while handling electrical appliances and electrical lights? What care should be taken by the children at the fireworks? How to save yourself if you are accidentally caught in the fire? And also the tips and tricks you have shared for our students regarding fire safety. After gaining this knowledge, our viewers are safe, isn't it? सतर्क रहे और सुरक्षित रहे। थैंक यू, ओवर टू यू वर्षा। थैंक यू मैम फॉर योर वंडरफुल व्यूज। नाउ वी विल वॉच अ स्मॉल वीडियो ऑन फायर एंड सेफ्टी। With the support of Safe Kids Worldwide and Honeywell, Safe Kids Foundation launched Safe Kids at Home, a program with a focus on preventing fire and burn injuries in Pune in 2015. This is an interactive school-based educational program consisting of classroom activities, home assignments, games, videos, and songs. The program aims to protect children from fire and burn injuries through training and awareness in schools, communities, and caregivers. Safe Kids Foundation launched Honeywell supported Safe Kids at Home program in Pune in November 2015. It's the first of its kind program in India on child injury prevention. We aim to create safer homes and protect children from fire and burn injuries. We aspire to bring together citizens and civic bodies to create Pune a model safe kids at home city in India. जैसे मैंने आपको बताया कि जो स्टाफ है या ऑफिसर्स है उनकी संख्या काफ़ी कम है, वो होने की वजह से, और शहर का जो एरिया है वो काफ़ी बड़ा है, तो वहाँ तक आखिरी इंसान तक या आखिरी व्यक्ति तक हम लोग नहीं पहुँच पाते कई बार, तो उसके लिए हम लोगों को किसी संस्था की मदद लेना बहुत ज़रूरी है।
जिसमें सेफ किड फाउंडेशन ने हमें काफ़ी मदद की है और उनके ज़रिए हम लोग अभी शहर के सभी जगहों पर करीबन पहुंच चुके हैं। सेफ किड्स फाउंडेशन एम्स एट रीचिंग आउट टू 4,25,000 स्टूडेंट्स एंड 2,50,000 पेरेंट्स बाय द एंड ऑफ मार्च 2018 थ्रू क्लासरूम सेशंस एंड कम्युनिटी इवेंट्स। I really like this program Safe Kids at Home, which is supported and conducted by Safe Kids Foundation in association with Honeywell. And the way it is conducted, this program with different activities, has really, really motivated and inspired my students, and at the same time, I will say, sensitized my students for being the safe kids. And I think the Safe Kids Foundation program will really make my children safe and will make this country future safe. The Safe Kids at Home program works in close collaboration with the Pune Municipal Corporation, the Fire Department, Education Department, hospitals, burn units, schools and communities. I think this is for the first time that Safe Kids organization has taken up such a unique initiative to educate parents and children about fire safety, both in school as well as at home, and it has really made an impact in preventing these injuries, and I think the program has been a real success. मी सेफकिड फाउंडेशन फायर सेफ्टीची कमिटीची सदस्य आहे. या कमिटीमध्ये मला ज्या आपल्या शाळेमध्ये जर आग लागली तर आपल्या विद्यार्थ्यांना सुरक्षित स्थानी कसं पोहोचवायचं आहे ते मला खूप चांगल्या प्रकारे मार्गदर्शन मिळालं. त्याच्यासाठी सुरुवातीला या फाउंडेशननी आमच्या शाळेमध्ये एक डेमो घेतला ज्यामध्ये चित्र वगैरे काढून मुलांना सुरक्षित जागी कसे पोहोचायचं आहे याचं त्यामध्ये चांगलं स्पष्टीकरण केलं. टिल डेट सेफ किड्स फाउंडेशन हॅज ट्रान्सफॉर्म्ड हंड्रेड्स ऑफ स्कूल्स अँड कम्युनिटीज अक्रॉस पुणे इंटू मॉडेल फायर सेफ स्कूल्स अँड मॉडेल फायर सेफ कम्युनिटीज. म्हणजे आतापर्यंत पुण्यातली मला वाटतं पहिली संस्था अशी आहे की तिने वस्तीमध्ये येऊन लोकांना एवढी चांगली माहिती दिली की जेणेकरून की अग्निशामक दलाचा नंबर, ॲम्ब्युलन्सचा नंबर, वस्तीमध्ये जर काही घडलं तर म्हणजे की सुरक्षित ठिकाण कुठं जायचं, की जी हानी म्हणजे मोठ्या प्रमाणात जी होणार आहे ती मोठ्या प्रमाणात न होता छोट्या प्रमाणात कशी आपल्याला आटोक्यात आणता येईल या संस्थेने सांगितलं. सेफ किड्स ॲट होम, मेकिंग पुणे अ सेफ सिटी. Now I hand over to Evelina for the vote of thanks. Over to you, Evelina. Thank you, Varsha Miss. On behalf of our school, I take the privilege to propose a vote of thanks for today's webinar. I first of all thank our guest for guiding and sharing his information and valuable talk about fire safety. I show my gratitude to our respected chairman, Mr. Subhashji Parmar sir, for the continuous support. A sincere thanks to all the committee members, trust members, our principals, teachers, and our technical team for their valuable contributions in making this webinar a big success. Above all, I thank all my viewers, as your participation has made this webinar a successful event. Now, some important instructions for our viewers. Kindly note, there will be no Sunday hour on 7th of November due to Diwali celebrations at our home, as we will meet next on 14th of November at 11 a.m. sharp. Wish you all a very happy and prosperous Diwali. So stay tuned with our school for many more super exciting and knowledgeable upcoming webinar. Thank you and have a wonderful day ahead.